Hello everyone, I am Dr. Shelly Indoria, an Ayurvedic doctor, diet expert and a pulse reader. So I am back again here with a new topic on your special request. तो आज हम बात करने वाले हैं अपनी हड्डियों के बारे में। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके नीज में से या बोन्स में से क्रैकलिंग साउंड आती है या कट कट की आवाज आती है, जिसको हम मेडिकल टर्म में क्रेपिटस बोलते हैं। अब इसके क्या क्या रीजंस हो सकते हैं और इसकी क्या क्या आयुर्वेदिक रेमेडीज हम अपना सकते हैं इसको दूर करने के लिए, आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। ये बेसिकली एक वात डिसऑर्डर है। यंग एज में अगर आपकी हड्डियों में से कटकट की आवाज आती है या क्रैकलिंग या पॉपिंग साउंड आती है, उसका रीजन होता है वात का बढ़ जाना। जब दो हड्डियों के बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड होता है, इस फ्लूइड में वात के बढ़ जाने से एयर बबल्स क्रिएट हो जाते हैं। तो जब भी आप अपने नी को फ्लेक्स करते हैं या मूव करते हैं तो वो जो एयर बबल्स होते हैं वो बर्स्ट हो जाते हैं। उसी वजह से क्रैकलिंग और पॉपिंग साउंड आती है। तो अगर आप यंग हैं और आपको ये प्रॉब्लम होती है तो इसमें घबराने वाली बात नहीं है, कोई ट्रीटमेंट लेने की जरूरत नहीं है। आप बस इन चीजों का ध्यान रखें कि आपका वात ना बढ़े। तो वात बढ़ने के क्या क्या रीजंस हो सकते हैं ये हम प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। बट जो आपको ध्यान रखना है उसमें है कि आपको उड़द, चना, छोले, राजमा, राइस, इन सब चीजों को अवॉइड करना है जिससे आपकी वात ना बढ़े। आपको चाय और कॉफी का कंजम्पशन को भी कम करना है। चाय और कॉफी से ड्राइनेस बढ़ती है, तो ड्राइनेस अगर बढ़ेगी बॉडी में तो वात ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। तो इन चीजों को भी आपको लिमिट करना है। और तीसरा है कि जब आप सोएं और आप जब डिनर करते हैं तो डिनर और सोने के बीच में कम से कम 3 घंटे का गैप होना चाहिए। तो आप हमेशा अपना डिनर लाइट करें और 3 घंटे के गैप के बाद आप सो सकते हैं। इन सब चीजों से आपका वात नहीं बढ़ेगा और आपकी ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाए। दूसरी कंडीशन तब आती है जब ओल्ड एज में आपकी जो कुशनिंग है, जो कार्टिलेजेस हैं, विच इज अ कनेक्टिव टिश्यू विच इज प्रेजेंट बिटवीन द बोन्स, जब वियर एंड टियर या डीजनरेशन की वजह से ये कुशनिंग जो कार्टिलेजेस हैं जब वो खत्म होने शुरू हो जाते हैं तो आपकी दो बोन्स आपस में कोलाइड करना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से हमें ये कट कट की साउंड या पॉपिंग या क्रैकलिंग साउंड या जिसको हम क्रेपिटस बोलते हैं ये सुनाई देना शुरू होता है। इसके लिए आपको क्या क्या करना है? इसके लिए आप फिजिकली एक्टिव रहें। बहुत लोगों को ये मिथ रहता है कि जब भी आपको बोन रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप फिजिकली एक्टिव नहीं रहते हैं। तो आपको 10 to 15 मिनट्स की वॉक डेली करनी है। जितना भी आप कंफर्टेबल हो, जितनी भी लंबी वॉक में आप कंफर्टेबल हो, आप वॉक करना स्टार्ट करें। आपको कैल्शियम इंटेक अपना पूरा रखना है। आप दूध या दूध से बने हुए खाना आप ले सकते हैं जिससे कि आपका कैल्शियम प्रॉपर रहे। आपको विटामिन डी का भी पूरा ख्याल रखना है कि आपका अगर विटामिन डी लो है तो आप कोई भी सप्लीमेंट ले सकते हैं विटामिन डी के लिए, क्योंकि हमारे खाने में इतना एब्जॉर्प्शन नहीं होता है विटामिन डी का, तो आप उसके लिए कोई भी सप्लीमेंट ले सकते हैं। नेक्स्ट है आपका वेट। आपको अपने वेट का बिल्कुल ख्याल रखना है कि आपका वेट बढ़े ना। जब आपका अगर वेट बढ़ेगा तो उसका सारा प्रेशर आपके बोन्स पे आएगा और ये प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो आपको वेट भी अपना प्रॉपर मेंटेन करके चलना है। देन नेक्स्ट इज चना। Chana is very good for your bones. It is rich in calcium, iron, phosphorus. So आप क्या कर सकते हैं, आप 2 चम्मच चना, काला चना, उसको आप आधे कप पानी में भिगो के रखें रात में और सुबह उठकर आप वो वाला पानी भी पी लें और उस चने को चबा के खा लें। इससे आपकी ये जो प्रॉब्लम है, जो कटकट जो आपको साउंड आती है नीज में से, इसमें आपको आराम मिलेगा। देन नेक्स्ट इज मेथी। मेथी इज ऑल्सो अ वेरी गुड सोर्स ऑफ कैल्शियम, आयरन, and it is good for metabolism, for good digestion. So overall it is a very good thing which you can take in your diet. मेथी भी आपको ऐसे लेनी है कि आपको आधा चम्मच मेथी के दाने आपको आधा कप पानी में रात में भिगो के रखना है और अर्ली मॉर्निंग उस मेथी दाना को आपको चबा के खाना है और आप उसका पानी भी पी लें। तो आप ऑल्टरनेट कर सकते हैं कि एक दिन आपने चना खाया और नेक्स्ट डे आपने मेथी खा लिया। तो इससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। कम से कम 1 महीना आप दो, 1 महीने में आपको इम्प्रूवमेंट लगनी शुरू हो जाएगी इन सब चीजों से। एक और चीज जो आपको रात में सोते टाइम लेनी है वो है दूध और गुड़। 1 ग्लास काउज मिल्क में आप छोटा सा पीस गुड़ का डाल सकते हैं और आप उसमें थोड़ी सी टर्मरिक, 1 पिंच टर्मरिक डाल दें। टर्मरिक इज वेरी गुड एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज इट हैज। इट इज वेरी गुड फॉर इम्यूनिटी ऑल्सो एंड इट इज वेरी गुड फॉर बोन्स। सो आप काउज मिल्क 1 ग्लास लेंगे, उसमें आप छोटा सा पीस गुड़ का डालेंगे और 1 पिंच हल्दी डालेंगे।
इसको बॉईल करके आपको लेना है रात में सोते टाइम। आप जब ये लेंगे तो इससे आपके घुटनों में जो दर्द है या घुटने में आपको कोई स्वेलिंग आती है या आपको जो क्रेपिटस वाला प्रॉब्लम है, जो आपको घुटने में से क्रैकलिंग साउंड आती है, उसमें भी आपको बहुत आराम मिलेगा। I hope you like my videos and find my Ayurvedic tips helpful and informative. Stay happy, stay healthy and stay tuned.